सरफराज मोटा, सरफराज मोटा तबलीग में जा तारिक जमील के साथ इस दफा फारिग है तू। आजा दाढ़ी रख ला एक और बड़ी तारिक जमील को आ जा, तारिक जमील को इसको उठा ले, तबलीग में ले जा। सरफराज और दूसरा वो क्या नाम है, वो तारिक जमील को भेजो, इसको उठा ले तबलीग में सारे। टॉस जीत के बैटिंग क्यों हमारे देती है? शाहियान पकड़ को छोड़ो, बाकी सारे उठा लो। इन्होंने इमरान खान की नहीं सुनी ना, अपने पीएम की भी नहीं सुनते, तो क्या करें यार।